देते। ऐसे बोलकर लूसी रानो चिड़िया के घर जाती है और अपनी आप बीती सुनाती। लूसी बहन, दाना तो मेरे पास नहीं है, जो भी था मैंने पका लिया, पर चिंता ना करें, आप किक्की बेटे के लिए पका भोजन ले जाएं और खिलाकर बच्चे की भूख शांत करें। धन्यवाद रानो, अब मैं चलती हूँ, किक्की इंतजार कर रहा है। फिर चिड़िया से भोजन लेकर लूसी कबूतर अपने घर आ जाती है और किक्की को भरपेट खाना खिलाती। और दूसरे दिन कबूतर खाली पेट काम की तलाश कर रहा था कि उसे चक्कर आने लगते हैं।